फ्रेंड्स, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। आज तोहरे मन के ग्रेडर डोजर और क्रशर के जितना लोकेशन देखा मुझ हमारे जोन साइड बाटे क्रशर बैठे और जोन जोन बाटे जाते प्लांट गोटों। डोजर जितना भी तोहरे उनके देखा लो क्रशर के बारे में वो हमारे पार्ट 3 रहे और आने वाला वीडियो में और अच्छा बिडियो लाना तो हटिन और लाइक और शेयर और सब्सक्राइब जरूर करबा और बेल आइकन के भी दबाबा। बेल आइकन के दबाना ना भूलबा ताकि जितना भी हमें वीडियो लाना सबसे पहले तो हटिन नोटिफिकेशन पहुँची।